दोस्तों, जो लोग यहाँ पर आते हैं वो स्नो में से अक्सर स्नोमैन बनाते हैं। लेकिन आज मैं जो चीज़ बनाने वाला हूँ मैं आपको वीडियो में ही दिखाऊंगा कि वो चीज़ क्या है। आप सबको बहुत पसंद आएगी, तो बने रहिए वीडियो में। हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कल रात से यहाँ पर स्नो स्टॉर्म चल रहा था फिर से, और अभी थोड़ी देर पहले ख़त्म हुआ है। अब मस्त धूप निकली है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि बाहर कितनी स्नो गिरी है कल रात से। तो बस आप देखिए और ये एंजॉय कीजिए पूरा व्लॉग। अभी थोड़ी देर बाद मैं जाऊंगा बाहर, तो आपको अच्छे से दिखाऊंगा कि कितनी स्नो गिरी है। घुटने तक स्नो आ रही है, इतनी ज़्यादा स्नो गिर चुकी है। दोस्तों, अभी पूरे घर में मैं अकेला हूँ, तो समझ नहीं आ रहा क्या करूँ। क्योंकि मेरे जो रूममेट्स हैं वो दो लोग ग्रोसरी लेने गए हैं, और एक जो है वो जॉब ढूंढने के लिए गया है। मैं नहीं गया क्योंकि थोड़ी तबीयत ख़राब थी, सर्दी हो गई है, तो मैं बाहर नहीं निकला। पता ही नहीं चल रहा मैं क्या करूँ। दोस्तों, ये आइसक्रीम नहीं है, ये दाल है जो हमने कल बनाई थी। फिर ज़्यादा बन गई थी तो हमने थोड़ी इस डब्बे में पैक करके फ्रिज में रख दी थी। देखिए, इंडिया में कभी सोचा नहीं था कि ऐसी दाल भी कभी खानी पड़ेगी लाइफ में। ये देखिए, थोड़ी थोड़ी पिघल रही है साइड में से। अभी इसको छोड़ दूंगा मैं पूरा दिन, रात तक शायद थोड़ी पतली हो जाएगी। उसके बाद ओवन में गरम कर दूंगा। देखिए, तो दोस्तों स्वेटर लपेट लिया है और स्नो शूज़ भी पहन लिए। अभी बाहर चल के आपको दिखाता हूँ कितनी स्नो गिरी है। ये देखिए दोस्तों, घुटनों तक आ जाए उतनी स्नो गिरी है। ये स्नो अभी अभी हमने हटाई है। देखिए, और ऐसी धूप निकली है बहुत अच्छी सी। देखिए, बर्फ़ भी पिघलने लगी है। जैसा कि आपने पिछले वीडियो में देखा होगा, यहाँ पर पूरा गार्डन है, लेकिन कहीं भी हरी हरी घास नहीं दिख रही। अरे बाप रे, देखिए दोस्तों, कितनी सारी स्नो। अच्छा, रास्ते से तो स्नो हटा दी है। ये देखिए, मेरी जितनी हाइट है उससे भी ऊंचा है ये ढेर बर्फ का। देखिए, कोई पब्लिक भी नहीं दिख रही रास्ते पे। वैसे इतनी सारी बर्फ़ देख के एक चीज़ दिमाग में आई, अगर बर्फ़ बेचने का धंधा हम स्टार्ट कर दे यहाँ से इंडिया में, यहाँ से बर्फ़ भर भर के हम इंडिया भेजें और वहाँ पर बर्फ़ का गोला बनाने का बिज़नेस चालू कर दे, तो कितना ज़्यादा प्रॉफिट होगा आप सोचिए। देखिए, हर जगह बर्फ़ ही बर्फ़।
दोस्तों जो लोग यहाँ पर आते हैं वो स्नो में से अक्सर स्नोमैन बनाते हैं या दूसरी कई चीज़ें बनाते हैं, लेकिन आज मैं जो चीज़ बनाने वाला हूँ वो मेरी कब से इच्छा थी कि जब भी मैं किसी स्नो वाली जगह पे जाऊँ तो बनाऊँगा। तो अभी मेरा रूममेट जब आएगा तब हम दोनों बनाएंगे। मैं आपको वीडियो में ही दिखाऊंगा कि वो चीज़ क्या है, आप सबको बहुत पसंद आएगी, तो बने रहिए वीडियो में। अब फटाफट चला जाता हूँ घर के अंदर क्योंकि अब ठंड लग रही है मुझे। वैसे ही पहले से सर्दी हो चुकी है, अब ज़्यादा बाहर रहूँगा तो फिर से बीमार नहीं पड़ना मुझे। One eternity later. तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इंडियन स्टाइल में स्नोमैन बनाना। तो दोस्तों फाइनली मुझसे जितना हो सका उतना ट्राई किया है और मैंने क्या बनाया है मैं आपको दिखाता हूँ। जय जय हो शंकरा आदिदेव शंकरा, तेरे जाप के बिना चले ये सांस किस तरह। मेरा कर्म तू ही जाने, क्या बुरा है क्या भला। मैंने सोचा था मेरे जो रूममेट्स हैं उनके साथ मिलकर बनाऊंगा, लेकिन वो भी ग्रोसरी के लिए गए तो उनको देर होगी आने में, तो मैंने खुद ही बना दिया। आप कमेंट कीजिए आप सबको कैसा लगा। अब इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।